Hello students, today we will start with chapter 3, Charts in Excel. I am about to show you three pictures and I want you to observe them carefully. This is your picture 1, picture 2 and picture 3. Now what can you tell from these three pictures? We can say that these three pictures are representing an information, right? For example, अगर आप अपनी first image को देखें, तो इस image में 2017 से 2022 तक wildlife population के variations दिखाए गए हैं, correct? So such images that represent an information are called charts. So what are charts? Chart refers to the pictorial representation of data, all right? और charts बनाने के use क्या है, benefit क्या है? They help us to easily understand and analyze the data by making comparisons, ठीक है? हम image के through अपनी information को represent करते हैं और फिर उस information को analyze करके कुछ conclusions निकालते हैं. Now the question arises, how can I create a chart? So, let's quickly go through the steps of creating a chart by the help of an example. Suppose आपके पास इस तरह से एक spreadsheet है, जिसमें तीन students के math, science and English के marks represent हो रहे हैं. और अब आप इस information को एक chart के through दिखाना चाहते हैं. So, the first step is select the cells. आप अपने data को select कीजिए. Then, in the insert tab, there is a group called charts. और इस group में आपको different categories of charts नजर आएंगे. आप किसी भी एक category पे click कीजिए. For example, in my case, I am using the column category. और अब यहाँ से आप कोई भी एक sub type of chart pick करेंगे. For example, there is a 2D column, 3D column, cylindrical column, conical and so on. So I am choosing 2D column chart, alright? तो जैसे ही आप 2D column chart पर क्लिक करेंगे, आपकी स्क्रीन पर इस तरह से एक column chart insert हो जाएगा. Now in order to resize this, just use the corner handle, alright? And you can also move the chart by dragging it anywhere on the spreadsheet. अब यहाँ पर आपका data और chart दोनों एक ही साथ एक ही शीट टैब में आए हैं. But what if I need to represent the chart in a different sheet tab? Well, for that, you can use the function key F11. Let's see the steps. Again, we will select the cells and this time we will press the function key F11 from the keyboard. So as soon as you press the F11 key, you can see that just before your sheet tab, you have inserted a chart 1 tab. And this is the tab that is representing your chart sheet. All right. So regarding the steps, we can say that first you have to select the data. Then on the insert tab, choose the chart type button. And then finally you have to pick the subtype of that chart. और अगर आपको separately mention करना है chart, so you have to use the function key F11. So always remember one thing, जिस data पर आप chart बना रहे हैं, that is called data sheet. और जिस separate sheet पर आपका chart create हो रहा है, that is your chart sheet. Now let's move on to the next topic. Elements of a chart. अब suppose आपके पास ये column chart आया, तो इस chart के अपने कुछ parts हैं. Let's discuss them one by one. The first component is data marker. आपके chart में जो एक single column आपके information को represent कर रहा है, एक value को represent कर रहा है, that is data marker. So we can say data marker is a bar in a chart that represents a single value. Next is data series.
डेटा सीरीज क्या होती हैं, वो आपकी एक स्पेसिफिक इंफॉर्मेशन को रिप्रेजेंट करते हैं. सो इट इज द कलेक्शन ऑफ दोज बार्स. जैसे कि यहाँ पर ये जो तीन बार्स आपको दिख रहे हैं, ये तीनों स्टूडेंट्स के इंग्लिश के मार्क्स रिप्रेजेंट कर रहे हैं. सो दिस इज अ डेटा सीरीज. सो वी कैन से दैट डेटा सीरीज आर द बार्स और स्लाइसेस दैट रिप्रेजेंट द डेटा वैल्यूज. द नेक्स्ट कॉम्पोनेंट इज चार्ट टाइटल. चार्ट टाइटल आपको ये बताता है कि चार्ट किस बारे में है. सो द चार्ट टाइटल गिव्स अस एन आइडिया अबाउट द टॉपिक ऑफ द चार्ट. नेक्स्ट एलिमेंट इज वैल्यू एक्सेस. आपके चार्ट में जो वर्टिकल एक्सेस है, वाई एक्सेस है, जिस पर आप वैल्यूज पॉइंट करते हैं, दैट इज कॉल्ड योर वैल्यू एक्सेस. सो द वाई एक्सेस इज द value axis that represents the values of the plotted data points. Next element is the category axis. Category axis आपका horizontal axis है, ठीक है, जिसमें आपकी different categories represent होती हैं. मेरे chart में जो different categories हैं वो हैं subjects, alright? So the x axis shows the categories of the plotted data points. द नेक्स्ट कैटेगरी इज लेजेंड. अब लेजेंड्स आपने मैप में भी यूज किए होंगे. जब आप अपने मैप में कोई पर्टिकुलर पैटर्न फिल करते हो तो आप बताते हो कि ये पैटर्न क्या रिप्रेजेंट कर रहा है. फॉर एग्जाम्पल, मेरे इस चार्ट में जो ब्लू कलर के स्लाइसेस हैं, बार्स हैं, वो इसी के मार्क्स रिप्रेजेंट कर रहे हैं. तो लेजेंड्स का यूज होता है ये बताना कि आपके चार्ट में एक पैटर्न या कलर किस वैल्यू को रिप्रेजेंट कर रहा है. सो वी कैन से दैट लेजेंड डिपिक्ट्स द कलर्स और पैटर्न्स व्हिच आर असाइन टू द डेटा सीरीज. नाउ दीज आर द मेन एलिमेंट्स ऑफ अ चार्ट. लेकिन इन एलिमेंट्स के अलावा भी आपके पास और कुछ कॉम्पोनेंट्स हैं. सो लेट्स क्विकली सी व्हाट दोज आर. सबसे पहले है चार्ट एरिया. आपका चार्ट जिस बॉक्स के अंदर रिप्रेजेंट हो रहा है, जिसके अंदर सारे चार्ट के कॉम्पोनेंट्स आ गए हैं, उसी को आप चार्ट एरिया कहते हैं. द नेक्स्ट इज प्लॉट एरिया. प्लॉट एरिया क्या है? प्लॉट एरिया आपके बार्स और स्लाइसेस का बैकग्राउंड है. ऑलराइट, द नेक्स्ट इज ग्रिड लाइंस. ग्रिड लाइंस वो हॉरिजॉन्टल लाइंस हैं जो प्लॉट एरिया के अंदर इंक्लूड करी जाती हैं, ताकि आप अपने बार्स की वैल्यूज को इजीली रीड कर सकें. ऑलराइट, सो दीज वर ऑल द एलिमेंट्स ऑफ अ चार्ट. नाउ लेट्स डिस्कस द टाइप्स ऑफ चार्ट. द फर्स्ट कैटेगरी इज कॉलम चार्ट. कॉलम चार्ट रिप्रेजेंट्स द कैटेगरीज अलोंग द एक्स एक्सिस एंड द वैल्यूज अलोंग द वाई एक्सिस. अभी हमने जो चार्ट इंसर्ट किया था और जिसके एलिमेंट्स डिस्कस किए थे, वो आपका कॉलम चार्ट ही था. फॉर एग्जाम्पल, कंपेयरिंग द मार्क्स ऑफ स्टूडेंट्स. तो अगर ये आपकी डेटा शीट है, ये आपके मार्क्स थे, तो आपने उसके लिए इस तरह का एक कॉलम चार्ट बनाया था, जिसमें स्टूडेंट्स के मार्क्स वर्टिकल बार्स की मदद से रिप्रेजेंट किए गए थे. ऑलराइट, द सेकेंड कैटेगरी इज बार चार्ट. नाउ इट इज यूज फॉर कंपेयरिंग मल्टीपल सेट ऑफ वैल्यूज. It represents the data through horizontal bars. Well, frankly speaking, bar chart or column chart similar hi hain. The only difference is that bar chart uses horizontal slices. Let's see an example. Suppose hame wohi students ke marks compare karne the jo is data sheet mein represented the. To main iske liye is tarah se bar chart bhi bana sakti hoon. तो अब आप देखिए, इस चार्ट में आपके जो वैल्यूज थे वो हॉरिजॉन्टल में चले गए हैं, हॉरिजॉन्टल एक्सिस में, एंड जो कैटेगरीज थी वो वर्टिकल एक्सिस पर चली गई हैं. तो नेचुरली आपके स्लाइसेस वर्टिकल के बजाय अब हॉरिजॉन्टल बन रहे हैं. ऑलराइट, द नेक्स्ट कैटेगरी इज लाइन चार्ट. लाइन चार्ट में आपकी सारी इंफॉर्मेशन सिंगल लाइंस के थ्रू रिप्रेजेंट की जाती है. सो इट शोज द चेंज इन डेटा ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम.
अगर आपको टाइम इंटरवल में आपकी इंफॉर्मेशन किस तरह से चेंज हुई है वो शो करना है, तो फॉर दैट यू कैन यूज अ लाइन चार्ट. फॉर एग्जाम्पल, इफ यू वॉन्ट टू डिस्प्ले द चेंज इन रेनफॉल ओवर मंथ्स, अगर आपकी ये स्प्रेडशीट है जिसमें जनवरी, फेब, मार्च, अप्रैल, मई, इन सब में रेनफॉल की इंफॉर्मेशन आपको प्रोवाइडेड है, तो आप उसको एक सिंगल लाइन से भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं. सो दिस इज योर लाइन चार्ट. द नेक्स्ट कैटेगरी इज पाई चार्ट. अब ये सबसे ज्यादा कॉमनली यूज चार्ट है और आपने सबसे ज्यादा यूज भी किया होगा और देखा भी होगा. पाई चार्ट में आपकी इंफॉर्मेशन एक सर्कल की फॉर्म में रिप्रेजेंट की जाती है. ऑलराइट, इट शोज द प्रोपोर्शनल साइज ऑफ आइटम्स इंक्लूडेड इन अ सिंगल डेटा सीरीज. नाउ दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. पाई चार्ट एक सिंगल डेटा सीरीज को रिप्रेजेंट करने के लिए ही बनाया जाता है. इट इज यूजफुल व्हेन वी वांट टू एम्फसाइज ऑन अ सिंगल एलिमेंट. फॉर एग्जांपल, अगर हमें मोबाइल फोन कंपनीज के मार्केट शेयर को रिप्रेजेंट करना है, इफ दिस इज योर स्प्रेडशीट, तो आप इसके लिए कुछ इस तरह से पाई चार्ट बना सकते हैं. तो आप इस पाई चार्ट से इजीली बता सकते हैं दैट एप्पल के मार्केट शेयर्स सबसे ज्यादा हैं. ऑलराइट, नाउ लेट्स क्विकली रिवाइज व्हाट हैव वी डन सो फार. फर्स्टली, चार्ट्स आर यूज्ड टू रिप्रेजेंट द डेटा ग्राफिकली. सेकंड इज, चार्ट्स हेल्प इन अंडरस्टैंडिंग एंड कंपेयरिंग द डेटा इजीली, जो कि हमने अपने एग्जाम्पल्स के थ्रू भी समझा. देन द एक्सेल शीट दैट कंटेन्स द डेटा फॉर विच द चार्ट इज क्रिएटेड इज योर डेटा शीट. और इस डेटा शीट पे जो इंफॉर्मेशन है, जब उसके लिए आप एक सेपरेट चार्ट बनाते हैं, तो इट फॉर्म्स योर चार्ट शीट. ऑलराइट, देन व्हाट आर द डिफरेंट एलिमेंट्स ऑफ अ चार्ट? द डिफरेंट एलिमेंट्स ऑफ अ चार्ट आर डेटा सीरीज, लेजेंड, एक्स एक्सेस, वाई एक्सेस एंड द चार्ट टाइटल. ऑलराइट, and the different types of charts that we discussed today are column chart, bar chart, line chart and pie chart. That is it for today's video.